सो गाइस चेक करो पूरी एन चमकदार शाइनिंग फुल क्रोम इंजन है इहदा। सो चेक करो गाइस पूरी डिटेल नाल अज यामी दा रिव्यू करांगे। अज आपां RX 100cc सिंस 1988 सो 1988 मॉडल आ RX 100। सो इनू आपां फ्रंट तो देखिए तो फ्रंट तो कुछ आ प्रोफाइल आ। उस तो बाद ये प्रोजैक्टर बड़ी जबरदस्त लुक वाले लगे पे आ। चैक करो गाइस सो ब्लैक गोल्डन दे विच इनू आपां कॉम्बीनेशन किया पे यामे नू अल्टीमेट लुक आ यामे दी। सो उस तो बाद ये टायरां नू देखांगे। सो पिछला टायर इनू चौड़ा दिता गया 100। सो फ्रंट वाला भी टायर इहदा बहुत वधिया ग्रिपिंग वाला वधिया वा। चेक करो गाइस